नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। जैसा कि मैंने आपसे बस बोला था कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमने क्या परचेज़ किया है और उसके सारे रिव्यूज़ आपको बताऊंगा। मैंने यूज़ किया है जो पर्सनली, उसमें क्या इशू है। तो ये है हमारा ऊषा का मैक्सिमा प्लस मिक्सर एंड ग्राइंडर एंड जूसर। तो चलते हैं, मैं पूरा हॉनेस्टली इसका रिव्यू आपको देता हूँ। इसके सारे ब्लेड्स ओपन करते हैं, देखते हैं क्या कैसे है, सारी चीज़ दिखाता हूँ। सो गाइस, ये है हमारा ऊषा का मैक्सिमा प्लस 4 जार मिक्सर ग्राइंडर के साथ आता है। ये 800 वाट की इसकी मोटर है। 5 ईयर की मोटर की वारंटी है और 2 साल की ओवरऑल वारंटी है। और ये है 100% कॉपर के अंदर। ओपन करते हैं, देखते हैं क्या है कैसा है। मैं आपको रिव्यू दिखाता हूँ। जब तक मैं ओपन कर रहा हूँ तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे आने वाली वीडियोज़ के लिए, और लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ। तो बढ़ते हैं। इसके अंदर हमें 4 बॉक्स देखने को मिल रहे हैं। एक डिफरेंट टाइप का है, बाकी 3 सेम बॉक्स है, जिसके अंदर बने भी हैं कि इसमें 2 स्टेनलेस स्टील जार है, इसमें कैप्स एंड एक चटनी जार है, और इसके अंदर जूसर जार है जो कि प्लास्टिक का है। तो बढ़ते हैं, ओपन करते हैं, निकालते हैं इसको और देखते हैं कि सबके अंदर क्या है और उनकी क्वालिटी कैसी है। एक यूज़र मैनुअल मिला है मुझे इस बॉक्स के अंदर। ये इसके अंदर 3 सेम तरह के बॉक्सेस हैं और एक डिफरेंट टाइप का वाइट बॉक्स है। तो चलो ओपन करते हैं इसके अंदर। पहले मैं आपको मैनुअल के बारे में बता देता हूँ। तो ये है उषा का यूज़र मैनुअल, जिसके अंदर मुझे मिला है सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं और सेफ्टी प्रिकॉशंस हैं इसके अंदर कि आप कैसे इसको सेफ्टी से यूज़ कर सकते हैं, और क्लीनिंग कैसे करनी है, यूज़ कैसे करना है प्रोडक्ट्स का, क्या क्या आपको इस बॉक्स के अंदर मिला है, इसकी स्पेशली क्या क्या इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हो, और एक वारंटी कार्ड है लास्ट में। केयर एंड क्लीनिंग के बारे में सारी चीज़ें हैं। तो ओपन करते हैं फर्स्ट बॉक्स को और देखते हैं इसके अंदर क्या है।